खबर यूपी के झांसी से है, जहां भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशानुसार आगामी लोकसभा चुनाव 2024 में 100% मतदान हेतु शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर स्वीप योजना के तहत वोटर्स को जागरूक किया जा रहा है। इसी क्रम में आज बबीना विकासखंड के ग्राम पलीदा की आदिवासी बस्ती तथा ग्राम डेलीपाली के पंचायत भवन में चौपाल लगाकर आदिवासियों व ग्रामवासियों को निगरानी समिति सदस्य व उत्तर प्रदेश फायर सर्विस एवं आपात सेवा झांसी की वरिष्ठ अग्नि सचेतक सुश्री प्रगति शर्मा द्वारा मतदाता जागरूकता हेतु शपथ दिलाई गई। इसके साथ ही प्रगति शर्मा ने कहा कि सभी लोग लोकतंत्र के इस महायज्ञ में अपने वोटों की आहुति अवश्य दें और दूसरों को भी प्रेरित करें। इसके लिए आदिवासियों व ग्रामीण जनों ने विश्वास दिलाया कि वह स्वयं तो मतदान करेंगे ही, अन्य को भी मतदान हेतु प्रेरित करके झांसी को नंबर 1 के पायदान पर लाएंगे। इस अवसर पर अग्नि सचेतक दीपशिखा शर्मा, ग्राम प्रधान पलिंदा कालीचरण, जितेंद्र परमार, वीआरपी मोठ झांसी दीपक उपाध्याय, सोशल टीम से आत्माराम, रामेश्वर, राम सिंह, रोजगार सेवक प्रवेश राजपूत, पंचायत सहायक जगवीर, वीसी सखी सपना एवं बड़ी संख्या में ग्रामवासी व आदिवासी जन मौजूद रहे। झांसी से दीप न्यूज के लिए दीपक चंदेल की रिपोर्ट।